2013 होंडा एकॉर्ड है हमारे पास। होंडा एकॉर्ड 2013। कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। गाड़ी पार्क किया, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है और उसके अंदर से रिले का साउंड आता है। जैसे इग्निशन स्विच ऑन करते हैं रिले का साउंड आता है और ये क्लस्टर का अंदर ये सब कुछ ऑन ऑफ हो रहा है और यहाँ से आवाज़ आ रहा है रिले का। ये 2013 होंडा एकॉर्ड गाड़ी है। अभी देखते हैं कि क्या मसला है, डायग्नोस करते हैं स्टेप बाय स्टेप। अगर ऐसे ही मसला है तो आपने स्टेप बाय स्टेप चेक करना होता है। यहाँ से कैसा आवाज़ आ रहा है रिले ऑन ऑफ का, यहाँ से बाहर से भी आवाज़ आ रहा है रिले का। तो यहाँ रिले से भी क्विकिंग की आवाज़ आ रहा है। ये दो रिले से आवाज़ आ रहा है ऑन ऑफ का। जैसे इग्निशन स्विच ऑन करते हैं गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो इसका फॉल्ट ढूंढते हैं और देखते हैं कि इसका आसान तरीके से कैसे डायग्नोस करते हैं। तो सबसे पहले इसका इग्निशन कॉइल का चेक करते हैं, पावर और ग्राउंड। तो आसानी के साथ यहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर हम कंप्यूटर से चेक करेंगे तो वो टाइम लगेगा। तो इग्निशन कॉइल से ये ग्राउंड नहीं आ रहा है, इसमें ये पिन नंबर 2 में ग्राउंड आना चाहिए। अभी इसको डायग्नोस करते हैं और इसके ग्राउंड ढूंढते हैं कि कहाँ पे है। ये पॉजिटिव आ रहा है पिन नंबर 1 में और इग्निशन कॉइल का जो पिन नंबर 2 है वो ग्राउंड आना चाहिए, ग्राउंड नहीं आ रहा है। अभी देखते हैं इसको वायरिंग डायग्राम में और चेक करते हैं कि इसके ग्राउंड कहाँ से आता है। तो ये है वायरिंग डायग्राम, ये ऑफलाइन वायरिंग डायग्राम है। ये 2016-15 तक है। ऑन डिमांड है। 60-70% ये आपको आराम से इसमें गाड़ी है सब। तो होंडा कोड है। अभी वायरिंग डायग्राम में चलते हैं, वायरिंग डायग्राम देखते हैं इसके। सबसे पहले पावर ग्राउंड पावर डिस्ट्रीब्यूशन में चलते हैं, ग्राउंड डिस्ट्रीब्यूशन में चलते हैं और वहाँ से चेक करते हैं। तो यहाँ से हम चेक करते हैं ग्राउंड, इग्निशन कॉइल के ग्राउंड कहाँ पे है। इसमें नहीं है। अगले पेज पे देखते हैं। यहाँ पे नहीं है। तो ये अगला पेज है। यहाँ पे ये इग्निशन कॉइल का वायरिंग पावर आया ग्राउंड डिस्ट्रीब्यूशन में। ग्राउंड का जो लोकेशन है वो ये इग्निशन कॉइल का जो है ग्राउंड है। ये आता है G101। ये इग्निशन कॉइल है, इसका ग्राउंड G101 कनेक्टर में आता है। यहाँ पे G101 राइट फ्रंट ऑफ द इंजन। तो ये है राइट फ्रंट ऑफ द इंजन। अभी चेक करते हैं, लूज कनेक्शन हो सकता है। उसने इससे पहले इसका ट्रांसमिशन चेंज किया था, शायद इसमें लूज कनेक्शन है और लोकेशन बताएंगे। अभी वायरिंग डायग्राम में भी देखते हैं इसका इंजन परफॉर्मेंस की। वहाँ पे भी ये G101
दिखाता है इंजन परफॉर्मेंस, पेज 1, पेज 2, पेज 3। पेज 3 में ये इग्निशन कॉइल है। यहाँ पे वायरिंग डायग्राम है। तो यहाँ पे भी G101 में लगा हुआ है। तो ये G101 का लोकेशन राइट फ्रंट ऑफ द इंजन ईस्ट साइड में है, नीचे से यहाँ से नज़र नहीं आता है। इसका स्क्रू बेसिकली लूज था, 10 मिलीमीटर का स्क्रू था। मैं अभी नीचे से आपको दिखाता हूँ, आप लोगों को ऊपर से नज़र नहीं आएगा। बिल्कुल जो इसका नोक सेंसर है उसके ऊपर राइट साइड में, उसके ऊपर एक 10 मिलीमीटर का स्क्रू लगा हुआ है, वो G101 का है। यहाँ नीचे से ये नोक सेंसर है, इसके ऊपर जो कवर है इसके नीचे यहाँ पे, इसके नीचे यहाँ पे 10 मिलीमीटर का एक स्क्रू लगा है जिसमें ग्राउंड है। बहुत खुफिया तरीके से दिया हुआ है। यहाँ पे ये कैमरा है, जगह नहीं है, तो बस थोड़ा सा लोकेशन आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। ये बहुत खुफिया जगह में है। ये बोल्ट लूज था, अभी हमने इसको ट्रीट किया है, लेकिन आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। ये इंटेक है, इंटेक के बिल्कुल पीछे नोक सेंसर लगा हुआ है और यहाँ से आप देख सकते हैं। थोड़ा क्लियर करके दिखाऊं। अभी चुप करो, वीडियो बनाने में। तो ये स्क्रू है, ये यहाँ पे ये स्क्रू है, ये वाला स्क्रू है 10 मिलीमीटर का। ये नोक सेंसर के राइट साइड में मैं मार्क भी करके ये तो इसमें अभी ग्राउंड आना शुरू हो गया और गाड़ी भी अभी बिल्कुल स्टार्ट होंगे जब हम पूरा सामान लगाएंगे। और रिले का आवाज़ भी बंद हो गया, पूरा सिस्टम ओके हो गया। थैंक यू।